बारिश का मौसम है या सर्दी का मौसम, बदलते मौसम के साथ बदलते चीज़ों के हमारा जो तबीयत है हमेशा ख़राब होने लगता है, तरह तरह का बीमारी होने लगता है बारिश की वजह से। जो कि हमारा ठंडाई की वजह से सर्दी, खांसी, जुकाम, बलगम और गले में खिचखिचाहट होने लगता है। तो उसके लिए मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही अच्छा एकदम घर मार्केट स्टाइल का जिंजर कैंडी। तो चलिए हम लोग बनाना शुरू करते हैं। तो जिंजर कैंडी बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रखी हूँ 200 ग्राम का अदरक। इसको मैं अच्छी तरह से धो के इसका जो मिट्टी बालू लगा हुआ रहता है इसको अच्छी तरह से निकाल दी हूँ। तो अदरक जो है ना हमारा बहुत ही ज़्यादा हमारा इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। और उससे ज़्यादा कच्चे अदरक से ज़्यादा तो अगर आप जला के अदरक लेते हैं ना तो उसका ज़्यादा ही कुछ फ़ायदा होता है। तो हम बनाना शुरू करते हैं। तो गैस के ऊपर इस तरह का जाली रख के तो गैस को ऑन करके हम लोग देखिए अदरक को डाल के इसको अलटते पलटते हुए अदरक सारे जो अदरक को अच्छी तरह से इसको जला देंगे। और जला हुआ अदरक से ना बहुत ही अच्छा खुशबू आने लगता है और अदरक से ना बहुत ही ज़्यादा हमारा जो इम्यूनिटी बूस्ट होता है और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग को ताकत मिलता है। तो मेरा अदरक मैं अच्छी तरह से इसको जला दी हूँ और गैस का फ्लेम को ऑफ कर दी हूँ। उसके बाद सारा जो अदरक को हम लोग पानी में डाल देंगे। इसको थोड़ा सा 1 से 2 मिनट तक इसको भीगने के लिए छोड़ेंगे। इसके बाद हम लोग जो जला हुआ पोर्शन है ना उसको अच्छी तरह से इसको इस तरह से रगड़ते हुए इसको सारा जला हुआ पार्ट को धो देंगे और अलग से एक प्लेट को निकाल देंगे। और देखिए मैं इसको दिखा रही हूँ कितना अच्छी तरह से मेरा अदरक जो है पक चुका है। हे गाइस, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में जो घंटी का आइकन है उसको ज़रूर दबाएं। मैं जितना न्यू वीडियो डालती रहूँगी सबसे पहले वो वीडियो आप देख पाएँ। तो अदरक को हम लोग चम्मच की मदद से या नाइफ़ की मदद से देखिए इस तरह से इसका छिलका निकाल देंगे तो ये बहुत ही अच्छे तरह से निकल जाएगा क्योंकि ये जल चुका है अच्छी तरह से पक चुका है, इसलिए वो जल्दी ही निकल जाएगा। जल चुका था इसी वजह से बहुत अच्छी तरह से निकल चुका है। ये देख सकते हैं सारा मैं निकाल दी हूँ और थोड़ा बहुत रुकेगा तो कोई नुकसानी है नहीं। और जितना देखिए जला हुआ जो इसका मैं छिलका निकाली हूँ ना तो इसको हम लोग बिना ना ही फेंके तो अच्छा है क्योंकि हम लोग जब चाय बनाएंगे ना तो इसमें थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो चाय में तो चाय का फ्लेवर जो है तो जला हुआ फ्लेवर थोड़ा सा आएगा, अदरक का फ्लेवर आएगा तो चाय का टेस्ट एकदम बढ़ जाएगा। तो देखिए चलिए हम लोग बना लेते हैं। तो इसको हम लोग थोड़ा सा छोटे छोटे टुकड़े में कट कर देंगे। जिस तरह से आप कट करेंगे ना तो आपका मिक्सिंग जार में बहुत ही अच्छी तरह से जैसे ही ग्राइंड हो जाएगा, ब्लेंड होगा, आप उसी के हिसाब से कट करें। तो मैं यहाँ पर इसको इतना बड़ा बड़ा टुकड़ा में कट कर रही हूँ क्योंकि मुझे सिलबट्टी में पीसना है, क्योंकि बिना पानी डाल के ही इसको पीसना है। ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। तो यहाँ पर मैं अलग से कढ़ाई को गर्म होने के लिए छोड़ दी हूँ और देखिए मेरा कढ़ाई भी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। देखिए मैं अदरक को ना बिना पानी डाल के इसको पीसी हूँ। तो देखिए सिलबट्टी में पीसी हूँ, आप चाहें तो मिक्सिंग जार में भी पीस सकते हैं। तो बिना पानी डाल के पीसना था इसलिए मैं सिलबट्टी में इसको पीसी हूँ। इसको अच्छी तरह से पीस दी हूँ। देखिए इसको थोड़ा सा मिला देंगे। देखिए बिना पानी डाल के पीसे हैं ना तो कितना अच्छी तरह से पीस चुका है। तो यहाँ पर मैं 200 ग्राम अदरक ली थी। तो 200 ग्राम अदरक के लिए मैं 250 ग्राम गुड़ ले रही हूँ। गुड़ जो होता है हमारा सेहत के लिए बहुत अच्छा है। और बारिश के मौसम हो या सर्दी के मौसम में हमारा जो बॉडी के अंदर गर्माहट देता है तो इसके लिए आप गुड़ ही ले। अगर आप चाहते हैं गुड़ आपको पसंद नहीं आता है तो आप चीनी भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो इसको ना हम लोग गैस का फ्लेम को लो ही रखेंगे, रख के इस तरह से बिना पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। धीरे धीरे देखेंगे इसका ये जो गुड़ है ना जैसे पानी होके मतलब मेल्ट हो जाएगा। ये देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी कैंडी बनने वाली है जो हमारे एनर्जी को बूस्ट करेगा, हमारा इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और जितना भी गले का खराश हो, खांसी, जुकाम, बलगम, पुरानी से पुरानी खांसी को भी आपका दूर करेगा। तो यहाँ पर 1 छोटी चम्मच भुने हुए अजवाइन का पाउडर ले रखी हूँ, ये हमारा डाइजेस्ट करेगा। और यहाँ पर ले रखी हूँ 1 छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर। तो आप जानते ही हैं काली मिर्च हमारा सेहत के लिए कितना अच्छा होता है और बॉडी को हीट रखता है। छोटे चम्मच हल्दी का पाउडर और यहाँ पर स्वाद के हिसाब से काला नमक मैं ले रखी हूँ। जो काला नमक से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और टेस्ट भी आएगा।
और तीखा मीठा इसका थोड़ा सा अलग ही टेस्ट आएगा। और हल्दी जो है हमारा इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और सेहत को अच्छा लगेगा और बॉडी को भी गर्माहट देगा। तो इसको अच्छे तरह से मिला देंगे और देखिए ये थोड़ी देर बाद हमारा पकना शुरू हो जाएगा। जैसे ही ये हमारा कढ़ाई को छोड़ने लगेगा तभी ये हम लोग जानेंगे कि हमारा पक चुका है। देख सकते हैं ये हमारा सूखने लगा है, अभी धीरे धीरे करके कढ़ाई को भी छोड़ रहा है। तो इसी टाइम में हम लोग ऐड करेंगे 1 छोटे चम्मच घी। देसी घी हमारा सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, सर्दियों में खाओ या फिर बारिश के मौसम में खाओ। और यहाँ पर 1 छोटे चम्मच इलायची का पाउडर ले रखी हूँ जो बहुत ही अच्छा हमारा कैंडी को फ्लेवर लेके आएगा और बहुत ही टेस्ट बनाएगा। तो सारा अच्छे तरह से हम लोग मिला देंगे। देखिए ये जो प्रोसेस हम लोग बनाएंगे ना, तो गैस का फ्लेम लो ही रखना है, हाई करेंगे तो जल जाएगा, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। तो देखिए हमारा जो कैंडी का जो बैटर है अच्छे तरह से ये कढ़ाई को छोड़ रहा है, ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरह से। तो अभी हम लोग इसको गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ये हमारा बन चुका है, जैसे ही ठंडा हो जाएगा ये अपना शेप में आना शुरू हो जाएगा। तो देखिए गैस का फ्लेम को ऑफ करके मैं इसको नीचे उतार दी हूँ। इसको ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे, अलग से एक प्लेट में डाल के इसको ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। ये गाइस, अगर आपको ये अदरक की कैंडी थोड़ा सा भी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर मैं इसको ठंडा होने के लिए प्लेट में डाल दी हूँ। जैसे ही ठंडा हो जाता है हाथ में थोड़ा सा तेल या घी आप कुछ भी लगाते हैं, नहीं तो ये हाथ में चिपकेगा। इसको इस तरह से कैंडी का शेप दे देंगे। और यहाँ पर मैं ले रखी हूँ कुछ शुगर का पाउडर। चीनी को भी ना अच्छे से मिक्स करके इसका पाउडर बना रखी हूँ जो कैंडी में हम लोग इसके ऊपर कोट करेंगे। बहुत ही सुंदर लग रहा है और देखने में जितना सुंदर लगेगा टेस्ट भी उतना अच्छा आएगा और बहुत ही हेल्थ के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है। तो फ्रेंड्स, ये कैंडी देख के आपको कौन सी कैंडी का याद आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मैं भी जानना चाहती हूँ आपको कौन सा कैंडी खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इसको हम लोग कोट करेंगे। देखिए इस तरह से मैं सारा कैंडी को बना दी हूँ और शुगर का जो पाउडर है हम लोग लिए थे तो इसके ऊपर कोट कर दी हूँ। बहुत ही अच्छा बना है। अगर छोटे बच्चे हैं तो 1 दें, अगर बड़े लोग हैं तो 2 देंगे तो बहुत ही अच्छा काम करेगा। जब भी चाहे आप तब खा सकते हैं इसको। ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्ट लगेगा और बहुत ही हमारा जो एनर्जी को अच्छी तरह से बूस्ट करेगा। ये गाइस, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में जो घंटी का आइकन है उसको ज़रूर दबाएं। मैं जितना नई वीडियो डालूंगी सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए रहती हूँ नमस्ते, जय जगन्नाथ।